ये वही ग्रांडिया किसके शीशे टूटे हुए थे, मैंने चेंज कर दी है अब माशाल्लाह। फ्रंट शीशा भी लगा दिया मैंने, ये साइडों वाले भी लगा दिए, ये डेंट भी निकाल दिए। आसान पेंटर है, उसको दिया है पेंट के लिए। स्टपनी चेंज करनी, स्टपनी लगी हुई है। बैक शीशे भी लगा दिए मैंने, साइडों वाले भी लगा दिए। भाई यही टचअप थी, यही यहाँ से लगी हुई थी थोड़ी बहुत। 25 मॉडल है। ये देखिए, ये पिलर पे डेंट था, ये भी निकाला मैंने। बाकी गाड़ी गंदी हुई है। नेक्स्ट वीडियो जो है तब तैयार हो जाएगी, फिर मैं आपको दिखाऊंगा। शीशे के ये कवर भी लगने वाले हैं। ये फ्रंट बम्पर पे पेंट करवा रहा हूँ, थोड़े छोटे मोटे डेंट थे।